जी अज आपां ने तोड़ी फलासबीन जिहदा मंडी च रेट आ 50 रुपए। हाँ जी दोस्तों किवें हो सारे, जिवें कि तुहानूं पता है आपां ने फलासबीन लाई हुई सी ते अज आपां इहदी तुड़ाई करांगे। ते पहलां तुसीं इहदा फल चैक कर ही सकदे हो कि फल इहनूं बहुत वधिया लग्गिया होया। फिर आपां ने इह तोड़नी शुरू करती ते तोड़ के आपां ने पल्ली जे ढेरी कर ली। ते बाकी अज मौसम बहुत वधिया सी ते छेती टुट गई थी इह। ते फिर आपां ने हत्थ ने इहदे लिफाफे भर के रखते ते सवेरे आपां ने मंडी च लिजा के इह बेचती, जो कि ਇਹ 50 ਤੋਂ 60 ਦੇ ਰੇਟ 'ਚ ਵਿਕੀ ਤੀ ਇਹ ਮੰਡੀ 'ਚ 90। ਤੇ 4-5 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਤੋੜਾਂਗੇ ਤੇ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਪੇਜ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ।